प्रिय विद्यार्थियों, नमस्ते। आज के इस ई कंटेंट में हम चर्चा करेंगे पुनः छायावाद के प्रतिनिधि कवि सुमित्रानंदन पंत द्वारा पल्लव काव्य संग्रह में संकलित उनकी प्रसिद्ध रचना आंसू की बालिका। यहाँ पर कवि ने अपनी प्रियतमा या अपनी पूर्व परिचित किसी किशोरी के शरीर की चेष्टाओं का प्रेममय चित्रण किया है। कवि इस पद्यांश के माध्यम से हमें एक किशोरी की शारीरिक अंगों की सुंदरता और उसकी चेष्टाओं से परिचित कराता हुआ कहता है कि करुण बहो में था आकाश, करुण बहो में था आकाश, हास में से शव का संसार, तुम्हारी आंखों में करवास, प्रेम ने पाया था आकार। कपोलों में ऊर के मृदु भाव, श्रवण नैनों में प्रिय बरताव, सरल संकेतों में संकोच, मृदुल अधरों में मधुर दुराव। यानी कि कवि ने यहाँ पर एक पूर्व परिचित किशोरी की चेष्टाओं का और उनके शारीरिक अंगों का सौंदर्यमय चित्रण करता हुआ कवि कहता है कि करुण बहों में था आकाश, कि उसकी जो शांत निश्चल भौहें थी उसमें आकाश के समान नीलिमा व्याप्त थी। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि जो किशोरी की करुण भौहें थी, शांत निश्चल भौहें थी, उनमें आकाश के समान नीलिमा व्याप्त थी। पलकों के मध्य नीली नीली आंखें थी, हास में शैशव का संसार, और जब वह हंसती थी तो उसका बचपना सा झलकता था। अर्थात उसके हास में शिशुता का भाव समाया हुआ रहता था। अर्थात जब वह हंसती थी तो उसके चेहरे पर शैशव की हंसी विद्यमान रहती थी। कहने का तात्पर्य यह है कि उसकी मधुर जो मुस्कान थी, जो हास्य था, वह एक बचपन वाले बालक के समान था। तुम्हारी आंखों में करवास, प्रेम ने पाया था आकार, और उसकी आंखों में प्रेम को आवास मिला था, जिससे वे अपना सनील आकार धारण करती रहती थी। अर्थात प्रेम ने भी उसकी आंखों में आकर के एक साकार रूप धारण कर लिया था। कहने का तात्पर्य यह है कि उस किशोरी की आंखों से प्रेम भाव श्रृंगार के साथ झलकता रहता था। उसकी आंखों में हमेशा प्रेम भाव विद्यमान रहता था। तो कवि ने यहाँ पर एक किशोरी के रूप सौंदर्य का वर्णन करते हुए उसकी बाहों में आकाश का समाया हुआ होना, उसके हास्य में एक बालक की हंसी का विद्यमान होना तथा आंखों के अंदर हमेशा हमेशा प्रेम भाव का निवास होना, जैसे श्रृंगारमय चित्रण के द्वारा हमें युवती के रूप सौंदर्य से परिचित करवाया है। कवि आगे पुनः उस युवती की चेष्टाओं का, शरीर के अंगों का श्रृंगारमय चित्रण करता हुआ कहता है कि कपोलों में ऊर के मृदु भाव, श्रवण नैनों में प्रिय बरताव, सरल संकेतों में संकोच, मृदुल अधरों में मधुर दुराव।